वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने तेज़ आंधी और बारिश के सबब मुख्तलिफ हादसात में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे रंज और गम का इजहार किया। अपने बयान में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने सोगवार ख़ानदानों से इजहार हमदर्दी और ताज़ियत किया, जबकि ज़ख्मी अफराद को फौरी और बेहतरीन तिब्बी इमदाद फराहम करने की हदायत की। उन्होंने रेस्क्यू 1112 PDMA और ज़िले इंतज़ामिया को बहाली और अमदादी सरगर्मियाँ तेज़ करने और PDMA को नुकसानात की तफसीली रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि पंजाब हुकूमत गम की इस घड़ी में मुतासरा खानदानों के साथ है। शदीद मौसमी हालात में अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम तर मुमकिन इकदाम बरोए कार ला रहे हैं।